बिस्मिल्लि वरम वक् सरतुलनबी सल्ला वसम किस्त नंबर चार पिछली किस्त में किलाब का ज़िक्र किया गया एक रिवायत के मुताबिक उन्हीं का लक़ब क्रैश था जिसकी वजह से उनके आल अवलाद को क्रैश कहा जाने लगा जबकि एक दूसरी रिवायत के मुताबिक किलाब से चे पुश्त पहले बनी इस्माइल में फहर बिन मालिक एक बुजुर्ग थे जिनका लकब कुरेश था खाना काबा की तोलीत का ऐसा शर्फ था जिसकी वजह से बिन किलाब और उनकी औलाद को न सिर्फ मक्का बल्कि पूरे जजीरा नुमा अरब में एक खूसी इज़्ज़त सियादत हासिल हो गई थी और फिर उस क्रैश यानि आल बिन बिनकलाब ने खुद को इसके काबिल साबित भी किया। तो कियाब इनकलाब ने न सिर्फ खान कहाबा का, का जुमला इंतजाम और इंसराम का बंदोबस्त किया बल्कि उससे आगे बढ़कर मक्का को बायदा एक रियासत का रूप देकर छः मख्तल शोबे कायम किए और उन्हें काबिल लोगों में तकसीम किया जिसे उनकी वफात के बाद उनके पोतों ने बाहमी अफहमो तफहीम से छोबों से बढ़ाकर दस शोबों में तकसीम करके आपस में बांट लिया और यही निज़ाम बौसत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बड़ी कामयाबी से चलाया गया इसी तकसीम के नतीजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमजद हजरत हाशिम को यानी हाजियों को पानी पिलाने का काम हमारा यानी हरम में नजम व ज़ब्त कायम रखना में हरम का ख्याल रखना और अफाजा यानि हज की क़्यादत करना की खिदमत सौंपी गई, जो उनके बाद बनो हाशिम के खानदान में नसल दर नसल चलती रही हाशिम बिन मनाफ, उसे बिन किलाब के पोते थे नहायत ही जलीलुल कदर बुजुर्ग थे उन्होंने शाह हबशाह और कैसे रूम से भी अपने सफारती व तजारती कायम कर लिए थे जबकि मुख्तल कबाइल अरब से भी कर लिए। उनकी इस पालीसी की वजह से क्रैश के बाकी कबाइल में बनु हाशिम को एक खसूस और अहतराम का मकाम हासिल हो गया था उनके अलावा मैदानी जंग में फौज की क्यादत और का शोबा ख़ानदान बनोमैया के हिस्से में आया लश्कर क्रैश का सलार सालार बनोम से ही होता था जो हज़रत हाशिम के भतीजे उमैया के बैठे थे उनको और उनके बेटे हजरत अबू सुपियान को उसी वजह से क्रेश के लश्कर की क़ियादत सौंपी जाती थी जबकि हजरत अबूबकर सिद्दीकों के खानदान बनो तय बिन मरा को अशनाक यानी दीवानी व फौजदारी अदालत दी तो जर्माने की वसूली और तायुन की जिम्मेदारी सौंपी गई इसके अलावा शोबा सफारत का काम हजरत उमर फारूक रजी के कबीला बनवादी के हिस्से में आया उनका काम दूसरे कबाइल के साथ मुत माह और सफारतकारी था बनु बनुमखूम जो हजरत खालिद बिन वली रजी का, का कबीला था उनके हिस्से में लश्करों की सिपा सलारी और फौजी साजो सामान और घोड़ों की फराहमी था परेश के घुड़सवार दस्ते का कमांडर भी इसी कबीले से होता था अपना वक्त आने पर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी ने मद्दतों शहसवार दस्तों की कमान नहायत खुशासलूबी से संभाली इसी तरह बाकी पाँच शुभों की ज़िम्मेदारी मुख्तलिफ मुख्तलिकबायल कुरेश के हवाले कर दी गई असलकुम वरह वक्